अपनी जिंदगी को खतरे में डाल रहे हो। हमारी जान को कब खतरा नहीं होता ये क्यों नहीं समझ पा रहे हैं आप? इस खेल में कभी भी जान जा सकती है। अगर कोई गलती होती है तो? नहीं नहीं, कमाल की बात हो गई ये तो। अगर मौत आनी होती है तो वो किसी गलती का अंजाम नहीं करती। हाँ? 3 साल है हमारे पास और क्या गलती की हमने? छोटे भाई आप समझदार हैं, लेकिन चौंकाना जिंदगी की फितरत है। आप किस तरह जीते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।